nights where राधे राधे दगड़ियों, प्रणाम बिला। कैसे आप सब लोग? सब लोग बढ़िया होंगे। और ये है मम्मी, कुछ बोलेगी नहीं। चलो बाय। तो मैं जा रही हूँ आज काले ढूंढने को। मम्मी सुबह सुबह फिसल पट्टी खेल रही थी आज। तो चलते हैं नीचे, पाडली पुल के रास्ते जा रहे हैं। और मौसम अभी तो थोड़ा सही हो रहा है। और मम्मी यहाँ पर चला रही है बकरियाँ, कि पापा अब आगे से चल रहे हैं। और देखो हमारा घर कितना बढ़िया नज़ारा लग रहा है आज। तो चल रहे हैं आगे से। अब घास हो चुकी है बड़ी बड़ी, भीगने वाली। सुबह तो बारिश चल रही थी। ये रहा हमारा स्कूल, जहाँ से हमने 1 से 5 तक की पढ़ाई करी है। अभी बच्चे साफ सफाई कर रहे हैं स्कूल की। और यहाँ पर बना दिया है बढ़िया सा पीला वीला लगा के। यहाँ पर बड़ा गंदा मोड़ था, तो अभी सही कर दिया है इसको। ये देखो पहाड़, कि हमको जाना है इस तरफ को। यहाँ भी दीवार दे दी। हमको जाना वो नीचे रोड पे पाडली पुल, वहाँ से पकड़ेंगे गाड़ी। और ये देखो नज़ारे, नीचे को पूरा गांव है। उधर गर्म पानी खेलना, और नीचे इधर यहाँ पर राती घाट। अच्छा।